हेलो। बोलो। हाँ भाई, खेल रहे हो? हाँ भाई, चलो खेलेंगे। क्लासिक लगा दे, क्लासिक। चलो भाई। अरे भाई क्लासिक लगा दे, क्लासिक। भैया, मेरे पास नहीं भाई। मेरे पास नहीं ना। आपके पास है? चलो तू बहुत ऊपर। यार भाई, डीजे वालों खेल के। चलो भाई खेलेंगे। हाँ भाई, डीजे वालों खेल के यार, कुछ दे दो ना यार। हेलो, दे दो ना यार भाई, मैंने तुमको कितनी बार बुलाया यार। और भाई स्टार्ट करो। क्या वो भाई? भाई फ्लैग आप रख लो। मेरे चैनल का नाम बताने वाली थी। भाई बिल्कुल सब्सक्राइब करूंगा, मेरे भाई को भी बोलूंगा। हाँ भाई। हाँ भाई, मैं मेरे सब फ्रेंड को बोलूंगा। हमारे एक ग्रुप है ना, उसमें 50 एक लोग हैं। उनको सबको बोल दूंगा पावर गेमिंग क्या। ओके भाई। भाई लाइक लाइक। क्या हुआ? ओके ओके भाई। हाँ भाई, आगे बढ़िए। भाई आप ध्यान से रहना।
भाई मेरी चार्जिंग खत्म हो गई ना, इसलिए हुआ भाई। सॉरी यार, एकदम सॉरी भाई, सॉरी यार, सॉरी। उसको बहुत डैमेज लगा भाई को। चलो बैक करो भाई। भाई आप मेरे को ऐड कर लो आप। आप ले लो flag। ओके भाई। भाई गन ले लो भाई। गन नहीं मिला। नहीं मतलब फिर आप बोलेंगे आप मेरे तुम्हारे पास गन नहीं चाहिए। ओपी भाई, ओपी चला मार दिया भैया। भैया आपको चाहिए कि कौन? नहीं ना बेची चीज की माला मैं भाई आ रहा हूँ भाई। ओके भाई, ओके भाई। नहीं भाई है हमारे पास एक। ओके भाई, ओके भाई। भाई आपके पास डीजे वाले थे?
भाई आप शाम को खेलेंगे क्या? भाई मेरे भाई के साथ खेलना है, बहुत प्रो है। आपसे तो नहीं है, आपसे नहीं। थैंक यू भाई। भाई बंदा किधर है? मारा भाई ने। भाई बंदा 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 भाई रुक जाओ भाई। ओके भाई। ओके भाई। भाई आपके पास ये क्या लेग पास? तो प्री ऑर्डर कर लो भाई, अगले महीने का भी। वैसे मेरे कल भाई का बर्थडे है। लॉक टावर पे बंदे नहीं है। और एक बार सिर्फ 19 बंदे बाकी भाई, 19 बंदे। अबे मार देंगे। आप साथ हो तो कुछ कर सकते हो। रैंकिंग गेम खेल रही। चलेगा।
यस भाई, आप बहुत अच्छे खेलते हो पर हाँ? भाई मॉन्स्टर तरफ। ओके भाई। ओके भाई। भाई साहब ओपी खेला भाई। भाई ग्लू है ना आपके पास? हाँ। ओ भाई हमारे पास 5 ग्लू है। हाँ भाई। थैंक यू भाई। मुझे लगता है फैक्ट्री पे बंदे होंगे। ओ भाई आपके पास तो उसकी भी स्किन है। आपके पास तो लॉन्चर ट्रक की भी स्किन है भाई। आप तो ग्रेट हो यार। कोई पीक पे चलते क्या? मुझे लगता है उस गैरेज में होती है मेरे। भाई थोक भी है। ओ भाई क्या स्किन है आपके पास तो। ओ भाई साहब आपके पास तो नहीं भाई। अरे देखो ये बंदा बंदा फैक्ट्री के पास था। फैक्ट्री के पास था। फैक्ट्री में कुछ नहीं था। आपके पास सब मार्केट में है। आपसे कुछ मांगेंगे। कुछ नहीं। और एक बंदा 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 बंदा। वो डायरेक्ट क्या डैमेज करा हुआ भाई।
रखते हो। नहीं भाई, क्या हमारे साथ मजाक कर रहे हो? तो मेरे पास कुछ नहीं है। अपनी गाड़ी की स्किन है, लाइट पास। ओके भाई, हम जाएंगे। हमको भैया पीछे देखो, पीछे पीछे। ओके भाई, देखिए आगे देखो। थोड़ी ओके भाई, नॉक किया भाई। भाई मुझे लगता है और एक एनिमी होगा। संभाल के भाई। चलेगा भाई, भाई चलेगा। ओके भाई, हम सिर्फ एक सेकंड पे भाई मारा। यस भाई, पूरा। अरे भाई ने पूरा कर दिया हमको। क्या टावर बना है।